दोस्तों आपको पता है आईफोन में एक ऐसा फीचर है जो आपको यूज करना चाहिए। अगर आप एक हाउसवाइफ हैं, घर में अकेले ही रहती हैं या फिर घर में बच्चे हैं और बच्चे हैं जो कि चिल्लाते हैं, कभी रोते हैं और आपको पता नहीं चलता है, फोन में आप बिजी रहते हैं। सपोज आप ईयरबड्स लगा करके गाने वगैरह सुन रहे हैं, घर में कोई आया बाहर से, आपको सुनाई तो नहीं देगा, बच्चे रो रहे हैं आपको सुनाई तो नहीं देगा। लेकिन इसके लिए आईफोन में एक बहुत बढ़िया फीचर होगी साउंड रिकॉग्नाइजेशन का। इसका यूज करके आपके घर में बच्चे रो रहे हो, कोई आ रहा है या फिर बाहर से कोई कार आ गई या फिर कोई बेल बजा रहा है, अगर आप कान में ईयरबड्स लगा करके या फिर कोई भी गाने वगैरह सुन रहे हैं तो आपका फ़ोन जो है वो नोटिफाइड कर देगा। आपको पता चल जाएगा कि कोई बाहर आया है, बच्चे रो रहे हैं, कहीं आग वाग लग गई क्या, ऐसा भी सिचुएशन में ये अलर्ट आप सेट कर सकते हैं इसमें। और सबसे खास बात की ये जब अलर्ट ये एनेबल करने जाते हैं तो वहाँ पे अभी एक इशू भी हो रहा है, मतलब डाउनलोड पाउज हो रहा है। इसे कैसे कर सकते हैं डाउनलोड, वो भी मैं आपको ये प्रॉब्लम का भी सॉल्यूशन इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जो कि मैं अभी वो वीडियो मैं शूट कर लिया, इसके बाद ये इंट्रो ले रहा हूँ, इसलिए मैं इतने कॉन्फिडेंस के साथ बता रहा हूँ कि कैसे उसे एनेबल करना है और कैसे यूज करना है। तो उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जल्दी से प्रेस कर लीजिए। तो चलिए चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पे। इसके लिए सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करना है, यहाँ पे मिल जाता है एक्सेसिबिलिटी का ऑप्शन। एक्सेसिबिलिटी में जाना है। अब यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे साउंड रिकॉग्नाइजेशन का ऑप्शन मिलता है जो कि अभी ऑफ है, इस पर टैप करेंगे और यहाँ पे ध्यान दें साउंड रिकॉग्नाइजेशन जो है वो अभी ऑफ है। उसके नीचे देखें कि 26.3 MB रिक्वायर्ड है, मतलब 26 MB का एक फाइल डाउनलोड होगा इस फोन में। और डाउनलोड होने के लिए आपके फ़ोन में इंटरनेट होना जरूरी है। मैं यहाँ पे इंटरनेट एनेबल कर दिया हूँ और यहाँ पे अब ये एनेबल कर दिया। अब यहाँ पे ये एनेबल हो चुका है। अब थोड़े टाइम में ये वेट करते हैं, ये थोड़ा इशू होता है। अब ये डाउनलोड हो रहा है जो कि पाउज हो गया है, 0% है, लेकिन अभी डाउनलोड नहीं हो रहा है। ये प्रॉब्लम भी खैर मैक्सिमम फ़ोन में देखने को मिल रहे हैं। इसे एनेबल करने के लिए आपको करना क्या है ना, देखिए अगर ये प्रॉब्लम आता है आपने तब ऐसा करना है। अगर ये नॉर्मल डाउनलोड हो जाता है तब तो कोई टेंशन ही नहीं है। अभी देख पा रहे हैं जो कि ये डाउनलोड नहीं हो रहा है। 26 GB का था फाइल लेकिन डाउनलोड नहीं हो रहा है, पाउज हो गया है। तो इसके लिए बैक आते हैं और बैक आने के बाद फ़ोन को एक बार ऑफ करके ऑफ ऑन करके देख लें, ट्राई। तो यहाँ पे ये रीस्टार्ट होकर के ये फिर से ऑन हो रहा है, रीस्टार्ट हो रहा है। सेटिंग में चलते हैं और फिर से देख पा रहे हैं जो कि ये मेरा ये ईमेल आईडी वगैरह भी सब कुछ है, वैसा रिमूव कुछ नहीं हुआ है। अब देखिए यहाँ पे मैं रीसेट कर दिया। अब फिर से यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ, सब कुछ सही है। एक्सेसिबिलिटी में चलते हैं और अब यहाँ पे साउंड रिकॉग्नाइजेशन सेम चीज़ शो कर रहा है, अभी इसे एनेबल करते हैं और फिर से बैक आने के बाद देखते हैं ये डाउनलोड हुआ या फिर नहीं। फिर से सेम चीज़ दिख रहा है। तो अभी भी ये 0% पाउज दिखा रहा है। इसे ऑन ऑफ करते रहना है, ठीक है। कुछ टाइम तक ऐसे करेंगे आप गाइस। तो 3-4 बार ट्राई करने के बाद ये फाइनली ऑप्शन आ चुका है, डाउनलोड हो चुका है। और यहाँ पे किसी दूसरे फ़ोन का वाईफाई आप कनेक्ट कर ले अपने फ़ोन का। यहाँ पे जो मैं अभी तो खुद का डेटा यूज़ कर रहा हूँ, लेकिन आप अपने फ़ोन का डेटा बंद करें और वाईफाई कनेक्ट करें किसी दूसरे से, ठीक है। और वाईफाई कनेक्ट करने के बाद ये आसानी से डाउनलोड हो जाएगा। अब डाउनलोड हो जाने के बाद यहाँ पे करें आप क्या, ये हो चुका है। अब यहाँ पे साउंड पे क्लिक करें और साउंड पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे काफ़ी सारे आपको ये मिल जाएंगे जो कि देख पा रहे हैं आप। यहाँ पे ये कैट का एनिमल, कैट हो गया, डॉग हो गया, इसके अलावा कार हॉर्न हो गया, डोरबेल हो गया, डोर नॉक हो गया, इस तरह से बेबी क्राइंग है। अब यहाँ पे देखिए जैसे कि घर में बच्चे होते हैं, रो रहे हैं लेकिन आपको सुनाई नहीं दे रहा है, फ़ोन को सुनाई दे देता है, ठीक है। इसका सेंसर काफ़ी हैवी होता है। बच्चे बेबी क्राइम पे क्लिक करेंगे, इसे एनेबल कर देंगे, अलाउ, ठीक है। रिबॉन्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको किस टाइप की ये वो चाहिए नोटिफिकेशन, आपको किस टाइप से आप जानना चाहते हैं। ये हैप्टिक्स वगैरह है, यहाँ से आप ये चेंज भी कर सकते हैं, डेफॉल्ट पे भी रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब आपका काम हो गया है, ये एनेबल हो चुका है। इसी तरह से आपको जो जो एनेबल करना है, यहाँ पे जैसे कोई अगर घर में कार वार आती है तो बाहर हॉर्न बजती है तो यहाँ पे इसे भी एनेबल कर लें। इसके अलावा कोई अगर दरवाज़ा खटखटाता है तो डोर नॉक भी, इसको भी एनेबल कर दें। डोर बेल कोई बजाता है, इसको भी एनेबल कर दें। अब देखिए ये सब एनेबल हो चुका है। अब अगर घर में कभी भी कोई भी डोर नॉक करता है तो या फिर डोर बेल बजाता है, अगर आपको सुनाई नहीं दे रहा है तो आपको ये फ़ोन जो है नोटिफाइड कर देगा। फ़ोन नोटिफाइड कर देगा। अगर बच्चा को चिल्लाता है, रोता है तो भी, कोई भी गाड़ी आती है तो भी, अगर घर में अगर डॉग है, कैट है तो ये भी एनेबल कर सकते हैं। फिर आपको पता चल जाएगा कि नहीं कुछ है, गड़बड़ है, वहाँ पे आप तुरंत एक्टिव हो सकते हैं। तो इस तरह से ये आप इसका यूज कर पाएंगे साउंड रिकॉग्नाइजेशन का। तो अगर
वीडियो थोड़ा ही पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जल्दी से प्रेस कर लीजिए, क्योंकि इसी तरह के वीडियो भी रेगुलर इस चैनल पे आते रहते हैं जो कि आपके काम का रहते हैं।